दिल्ली नामक एक गांव में राहुल नाम का एक किसान अपनी गाय और तोते के साथ सुखी जीवन बिता रहा था। दिन भर खेतों में काम करने के बाद वह घर लौटता, तोता गीत गाता और गाय दूध देती। एक रात जब किसान राहुल सो रहा था, तेज आंधी आई। गाय घबरा गई, लेकिन तोता चिल्लाया, खिड़की बंद करो। राहुल जागा, पर तभी छत टपकने लगी। गाय ने अपनी पूंछ से बाल्टी पकड़ी, तोते ने चोंच से कपड़ा थामा और राहुल ने छत ठीक की। सुबह तीनों हंसते हंसते थक गए और गांव में उनकी बहादुरी की कहानी मशहूर हो गई। आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाय रोने लगेगी। थैंक यू।